बाबा आपका बाबा क्या नाम है आपका? मेरा नाम पुजारी राहुल शर्मा, निवास स्थान ग्राम पिवारी, थाना इस्लाम नगर, डिस्ट्रिक्ट बदायूं, उत्तर प्रदेश। 22 मई 2018 को यात्रा शुरू करी थी। कौन सी यात्रा बाबा आपने चालू करी है? ये दंडवत यात्रा माननीय प्रधानमंत्री महोदय से मिलने के लिए पीएमओ कार्यालय तक। आज 89 दिन हो चुके हैं, 89 डेज। जी हाँ। 6 मांगे हैं मेरी माननीय प्रधानमंत्री महोदय से मिलने के लिए का कारण। आपके कुछ मांगे हैं प्रधानमंत्री जी से? 6 मांगे हैं मेरी। 6 मांगे में कौन कौन से मांगे हैं आपकी? 6 मांगे में कौन कौन से मांगे हैं? सबसे पहली मांग है आरक्षण पूरे देश में आर्थिक स्थिति के आधार पर लागू किया जाए, अन्यथा बंद करा जाए। ठीक है। दूसरी मांग क्या है? दूसरी है किसान छोटा हो या बड़ा, कर्ज माफ़ी एक समान हो, अन्यथा बंद करी जाए। तीसरी मांग क्या है? तीसरी, सरकार एक तरफ कह रही है कि विकलांग और अनाथ आश्रम है, उसके बावजूद भी बच्चे भीख मांग रहे हैं, तो इस पर ठोस कानून लागू हो। चौथी मांग? हर जिले में वृद्धाश्रम हो, लेकिन वृद्धाश्रम में जाने वाला वही शख्स होगा, चाहे लेडीज हो या जेंट्स, जिसके पास संपत्ति नहीं है और जिसकी औलाद नहीं है। और जो बच्चे अपने माँ बाप को घर से निकाल रहे हैं, उन बच्चों को 5-5 साल की सज़ा सुनाई जाए। और पाँचवीं मांग क्या है आपकी बाबा? पाँचवीं है, जो जवान हमारे बॉर्डर पर आर्मी के शहीद हो रहे हैं, उनके बच्चे जब तक बालिग नहीं होते, उसकी शिक्षा का खर्चा सरकार दे, और उसकी पत्नी अगर दूसरी शादी करती है तो उसकी पेंशन हमेशा के लिए बंद की जाए। बहुत अच्छा। छठी मांग क्या है बाबा? छठी मांग हमारी है, हर महकमे में ड्यूटी टाइम निर्धारित है, इसीलिए हर महकमे की तरह पुलिस डिपार्टमेंट में ड्यूटी टाइम निर्धारित किया जाए। और लास्ट मांग, हिंदू हो या मुस्लिम, जनसंख्या पर रोक लगाई जाए।